मुकद्दर और सिकंदर एक साला जुड़वा भाई हैं जिन्हें पेशावर के एक फैमिली पार्क की इंतजामिया ने गोद ले लिया था। पार्क में बच्चे तो बहुत आते हैं लेकिन किसी ने इन बंदरों से दोस्ती का नहीं सोचा सिवाय तलहा के। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे। तलहा ने 8 माह पहले 10 माह की उम्र में इनकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। सिकंदर ने तो उसका हाथ झटक दिया, लेकिन मुकद्दर तलहा का ऐसा दोस्त बना कि दोनों की पसंद भी एक हो गई। एक दूसरे से हंसी मजाक और खेल कूद कर तक जाने पर दोनों एक ही किस्म का जूस पीते हैं। ये बच्चों पर हमला करता है और तलहा को कुछ नहीं कहते। नहीं, हमारे साथ नहीं खेल रहा है, तलहा के साथ इसके बहुत दोस्ती हो गई है। मुकद्दर तलहा की डांट डपट का भी बुरा नहीं मानता, जैसे तलहा इसे इंसान बनाने की कोशिश कर रहा हो। कुछ इंसानी आदाब तो मुकद्दर ने सीख भी लिए हैं, लेकिन एहसान फरामोश मुकद्दर भी नहीं। इसने तलहा को दरख्त पर चढ़ना सिखा दिया है। ये 9 महीने का था कि जब मैं इधर लेकर आता था तो फिर इसके साथ इसकी दोस्ती हो गई। अब ये तलहा 1.5 साल का है और मैं कम से कम हफ्ते में इसको लेकर आता हूँ। अगर हफ्ते में एक मरतबा लेकर ना हो तो फिर ये ना कुछ खाता है ना कुछ पीता है और उसके पीछे खफा होता है। पार्क में लगे झूलों का मज़ा भी दोनों इकट्ठे लेते हैं। हमें भी अजीब सा लगता है कि छोटा सा बच्चा है लेकिन ये बिल्कुल नहीं डरता बंदर से, और बंदर की भी इसके साथ मोहब्बत हो गई है। वो भी आपस में खेलते रहते हैं, एक दूसरे को चीज़ें खिलाते रहते हैं। पार्क में आने वाले बच्चे मुकद्दर और तलहा की शरारतों से रशक अमेज हैरत के साथ लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। कभी कभी तंग करने पर इनकी दौड़ें भी लग जाती हैं। यूँ तो इंसान और जानवर के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता बरसों पुराना है, लेकिन तलहा जैसे नन्हे बच्चे ने बंदर से दोस्ती कायम करके मिसाल कायम कर दी। कैमरामैन काशान अरशद के साथ समीन जान, दुनिया न्यूज़, पेशावर।